तो गाइज़ मैं इसमें पेंगोंग लेक में हूँ। आप देख सकते हो कितना खूबसूरत नज़ारा है। ज़िंदगी में कुछ टाइम खुद के लिए भी निकालिए। इससे क्या होगा, क्या पता फ्रेश महसूस करेंगे। पैसे के पीछे भागना, गाड़ी घोड़ा ये सब चीज़ यहीं रह जाएगी। लेकिन जब आप की उम्र हो जाएगी, जब आप बैठ के सोचोगे अपने बारे में लाइफ में क्या किया, तो लाइफ में कुछ ऐसा अचीवमेंट करो जो खुद बैठ के अकेले बैठो सोचो, तो आप एक अच्छा फील हो। गाइज़ लाइफ बहुत खूबसूरत है, जीना सीखिए। थैंक यू।